बर्फ से ढके मैदान में एक ताकतवर किसान अकेला खड़ा था। ठंडी हवा चल रही थी, सपने भारी लग रहे थे। तभी पेड़ों की ओर से एक बड़ा बंदर कूदता हुआ आया। किसान मुस्कुराकर बोला, अब मैं अकेला नहीं हूँ। दोनों ने मिलकर मेहनत शुरू की। किसान ने बर्फ काटी, बंदर ने खुरपी से जोड़ लगाई। धीरे धीरे बर्फ से एक सुंदर ट्रेन बनने लगी। इंजन, डिब्बे और पटरियां सब चमकती हुई। जब बर्फ की ट्रेन पूरी हुई तो वो सपनों की तरह चमक रही थी। इतना कहकर बंदर रोने लगा, क्योंकि किसी ने अभी तक लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया था।